Okay, a very good morning to all of you. So let's start with services which the retailer provides to the wholesaler as well as the ultimate consumer. So yesterday we studied about who is retailer. So we know that retailer is the link between wholesaler and the ultimate consumer, which means he provides services both to the wholesaler from which he buys the goods as well as the retailer to whom he sells the goods. ठीक है? So apart from, you know, buying goods from the wholesaler and selling to the ultimate consumer, what other services does the retailer provides to both of these? Let's study about that. So first service which the retailer provides to the wholesaler, and that is helps in the distribution of goods. So this is the most important retailer service to the wholesaler. He buys the goods from the wholesaler or the manufacturer, and thereby helping them in the distribution of these products by making them available to the final consumers. And these consumers, we know that they are scattered over a vast geographical area. ठीक है? Like all of us, we buy goods and services which are made not only in Jalandhar, but which are made in many other states, far off states of India. Still, we are able to get those goods and services. Reason being, the retailer, he buys goods from wholesaler and he sells it to us, the retailer, which is very close to our house or, you know, our shopping area. जिसमें हमें कन्वीनियंट रहता है, जिससे हमें गुड्स एंड सर्विसेज खरीदना, हमें कभी ये फील नहीं हुआ कि ये गुड जो हम कंज्यूम कर रहे हैं ये पता नहीं कहाँ की बनी हुई है और हमें ये मुश्किल से मिली है. नो, दीज आर इजिली अवेलेबल टू अस. ठीक है? हु मेक्स देम अवेलेबल टू अस? रिटेलर. ठीक है? बाय डूइंग दिस, दैट इज बाय बाइंग द गुड्स विच आर, यू नो, प्रोड्यूस्ड एट सम अदर प्लेस, फार ऑफ प्लेस, and selling it to the ultimate consumer who is located over a vast geographical area, he is removing the hindrance of place, thereby creating place utility. जिस तरह से बेटे wholesaler time utility create करता है, time utility कैसे create करता है wholesaler? Anyone? That we studied previously, that wholesaler creates time utility. Can anyone tell me how wholesaler provides time utility? Okay, I got one message in the, okay, yes, storage, by providing warehousing facility. वो क्या करता है? Producer से goods ले लेता है और अपने गोडाउन्स में, वेयर हाउसेस में रख लेता है, एंड एज एंड व्हेन दीज आर नीडेड बाय द रिटेलर्स, उनको सेल ऑफ करता जाता है. ठीक है? सो देयर बाय क्रिएटिंग टाइम यूटिलिटी. और प्लेस यूटिलिटी अब कौन क्रिएट कर रहा है? रिटेलर क्रिएट कर रहा है. वो उस जगह से गुड्स ले रहा है जहां पे वो प्रोड्यूस हुई है और वहां पर बेच रहा है जहां पे उनकी कंजम्पशन की जरूरत है. राइट? ओके, द सेकेंड सर्विस इज पर्सनल सेलिंग. सो there are certain goods bete which requires personal selling. What is personal selling? Anyone give one example of personal selling? Aap agar market mein jaake goods khareedte hain, theek hai, wo personal selling nahi hai. Aap khud ja rahe hain retailer ke paas aur retailer aapko goods, aur yahan aap kuch khud demand kar rahe hain, aap keh rahe ho ye wala product do, ye wala product dikhao. Theek hai? This is not personal selling. पर्सनल सेलिंग इज समथिंग वेयर पर्सनल एफर्ट्स, पर्सनली सेलर आपको कन्विंस कराता है कि आपको ये प्रोडक्ट खरीदना चाहिए. ठीक है? कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनकी, यू नो, पब्लिसिटी या एडवर्टीजमेंट से गुड्स उनको नहीं, कंज्यूमर उनको नहीं खरीदते. दीज गुड्स
require personal selling efforts on the parts of retailer. These needs convincing on the part of seller. तभी buyer उनको खरीद पाता है, ठीक है? So ऐसे goods जहाँ पे personal selling efforts की जरूरत होती है, तो obviously manufacturer या wholesaler ये efforts नहीं कर सकते हैं, ठीक है? So okay. इन पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स जो हैं ये होलसेलर्स या मैन्युफैक्चरर्स नहीं कर सकते, बट रिटेलर्स बाय अंडरटेकिंग पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स दे रिलीव द प्रोड्यूसर्स ऑफ दिस एक्टिविटी दैट इज ऑफ पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स एंड इट ग्रेटली हेल्प्स देम इन प्रोसेस ऑफ एक्चुअलाइजिंग द सेल ऑफ देयर प्रोडक्ट. What is the ultimate aim of manufacturer as well as of the wholesaler as well as of the retailer? To do maximum sale of their goods. ठीक है, लेकिन कुछ goods मैंने कहा ऐसे हैं, maximum goods ऐसे होते हैं जिसमें personal selling efforts की जरूरत होती है, जहां पे retailer को convince करवाना पड़ता है consumer को, क्योंकि इतनी ज्यादा variety है, ठीक है? और कई goods ऐसे भी होते हैं जिनकी actually में हमें जरूरत नहीं होती है, लेकिन हम किसी के कहने पे, किसी के कन्विंस करने से उन गुड्स को खरीद लेते हैं. सो दिस इज वेयर रिटेलर कम्स इनटू सर्विस. ही बाय अंडरटेकिंग पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स ही एक्चुअलाइजेस द सेल ऑफ हिज प्रोडक्ट्स. ठीक है, ओके. सो नेक्स्ट बेटे, इनेबलिंग लार्ज स्केल ऑपरेशंस. ये हमने होलसेलर की सर्विस में भी यही पढ़ा था कि होलसेलर क्या करता है, ऑर्डर्स लेता है रिटेलर से, छोटे छोटे ऑर्डर्स लेता है और इस ऑर्डर्स का जो पूल है उसको पास ऑन कर देता है मैन्युफैक्चरर को. इन दिस वे मैन्युफैक्चरर के पास एक टोटल अमाउंट आ जाती है कि मेरे को इतना बड़ा ऑर्डर आया है और मैं लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर सकता हूँ. अब रिटेलर का भी यही पॉइंट है. On account of retailer services, the manufacturers and wholesalers, they are freed from the trouble of making individual sales to the consumers in small quantities. See, retailer ka job is very tough. Wo ek consumer, ab aap jaise consumer ho, aap ek toothbrush bhi lene chale jaoge, aap ho sakta hai, you will take 10 minutes of, you know, retailer's time to buy 30 rupees brush. और इवन आप 5 रुपए का पेन लेने जाते हो तो भी कई बार आप पेन को लेके उसके साथ स्क्रिबल करके उसके 10-12 क्वेश्चनिंग करके फिर खरीदते हो, ठीक है? बट रिटेलर कभी भी आपको डिनाई नहीं करता आपके इस राइट से, ठीक है? लेकिन फिर भी देखा जाए तो ही इज परफॉर्मिंग अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन. ही इज मेकिंग द होलसेलर एंड एज वेल एज मैन्युफैक्चरर फ्री फ्रॉम द ट्रबल ऑफ मेकिंग individual sales to the consumers and that too in small quantities. So kyunki unko ab consumer ke sath directly deal nahi karna pad raha, unko usko choti choti quantity nahi bechni pad rahi hai, unke liye ye job retailer kar raha hai. So it enables them, you know, to operate on relatively large scale and thus they can concentrate on their production activity. ठीक है, उनको पता है कि सेल्स जो है हम 100 यूनिट्स बनाएंगे, रिटेलर एक एक करके हमारे 100 यूनिट्स को बेच देगा. सो दिस इनेबल्स देम टू फुली कंसंट्रेट ऑन देयर प्रोडक्शन एक्टिविटी एंड दिस इनेबल्स देम टू प्रोड्यूस ऑन लार्ज स्केल, अगेन देयर बाय टेकिंग द बेनिफिट्स ऑफ लार्ज स्केल इकोनॉमीज. ठीक है, ओके. नेक्स्ट इज कलेक्टिंग मार्केट इंफॉर्मेशन. सो बेटे, रिटेलर जो है जिससे आप लोग गुड्स खरीदते हैं, he is in direct and constant touch with the buyers, right? आप देखो goods खरीदने जाते हो, आप किससे लेते हो? retailer से लेते हो. तो आप retailer को अपनी सारी you know tastes preferences आप पूछते हो, ऐसा ये वाला product नहीं है, ऐसा mobile नहीं है जिसमें ये feature हो, ठीक है, ऐसा toothbrush नहीं है, ऐसी notebook नहीं है या ऐसा pen नहीं है. तो यू आस्क सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस और यू इन दिस वे यू आर अ काइंड ऑफ टेलिंग हिम दिस इज द प्रोडक्ट विच यू वांट इन द मार्केट. ठीक है, तो रिटेलर क्योंकि आपके साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में है, सो उनको
कंज्यूमर के टेस्ट, प्रेफरेंसेस, एटीट्यूड्स के बारे में सब पता चलता रहता है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन वो पास ऑन कर देता है होलसेलर को, और ऐसी इंफॉर्मेशन जो है दैट इज वेरी यूजफुल इन टेकिंग इंपॉर्टेंट मार्केट डिसीजंस इन एन ऑर्गेनाइजेशन। आप देखते हैं बेटे मार्केटिंग स्ट्रेटजीज कितनी चेंज होती है, स्पेशली सर्विस इंडस्ट्री में। सर्विस इंडस्ट्री जैसे कि एयरटेल एक सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है, आपके मोबाइल का कनेक्शन जियो, एयरटेल या कोई भी आपके पास कनेक्शन है, तो उसमें टाइम टू टाइम वो चेंजेस करते रहते हैं। अर्लियर देयर वर यूज्ड टू बी रोमिंग चार्जेस, नाउ देयर आर नो रोमिंग चार्जेस। अर्लियर देयर यूज्ड टू बी फिक्स्ड पैकेजेस कि आपको इस पैकेज में इतने एसएमएस फ्री मिलेंगे, इतनी लोकल कॉल्स फ्री मिलेंगी, इतनी एसटीडी कॉल्स फ्री मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद उन्होंने वो फ्लेक्सिबल कर दिया, क्यों? क्योंकि उन्होंने कंज्यूमर के माइंड को स्टडी किया, रिटेलर ने उनको मार्केट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की, उसके बेसिस पर उन्होंने देखा कंज्यूमर का एटीट्यूड ऐसा है, कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को प्रेफर कर रहा है जो उसको फ्लेक्सिबिलिटी ऑफर करता है, ठीक है। तो आज आप अपना पैकेज जो है वो खुद बनवा सकते हैं, आपको कितने एसएमएस फ्री चाहिए, आपको कितनी लोकल कॉल्स फ्री चाहिए, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन योर ओन रिक्वायरमेंट। सो बेसिकली ये जो इंफॉर्मेशन कंज्यूमर के टेस्ट के बारे में, उसके प्रेफरेंस के बारे में, उसके एटीट्यूड के बारे में रिटेलर प्रोवाइड करता है होलसेलर को, उससे वो बहुत इंपॉर्टेंट मार्केटिंग डिसीजंस ले सकता है। नेक्स्ट पॉइंट इज हेल्प इन प्रमोशन। सो प्रमोशनल एक्टिविटीज क्या होती हैं? सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, प्रमोशन का मतलब ये नहीं है कि किसी की जॉब में प्रमोशन होगी। यहाँ पे प्रमोशन का मतलब है सेल्स प्रमोशनल एक्टिविटी। हर फर्म बेटे अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए कुछ एक्टिविटीज करती है, उनको कहा जाता है सेल्स प्रमोशनल एक्टिविटीज, ठीक है। कई बारी वो एडवर्टीज करती हैं अपने प्रोडक्ट को, कई बारी वो इंसेंटिव्स देती हैं अपने कंज्यूमर को, जैसे कि कूपॉन्स देती हैं, लकी ड्रॉ देती हैं, फ्री गिफ्ट्स देती हैं, या कुछ कॉन्टेस्ट्स वगैरह होल्ड कराती हैं। नाउ ये जो सेल्स प्रमोशनल एक्टिविटीज हैं, दीज आर इम्पॉसिबल टू कंडक्ट विदाउट द हेल्प ऑफ रिटेलर। फॉर एग्जाम्पल आपने एक चिप्स का पैकेट लिया, ठीक है, उसमें आपका एक कूपन निकला कि आप नेक्स्ट इस कूपन के इसको दे, आपने रिटेलर को दो और आप उससे फ्री चिप्स का पैकेट ले सकते हो, ठीक है। अब लेट से इसमें रिटेलर हेल्प नहीं, हेल्प मतलब रिटेलर होलसेलर को या मैन्युफैक्चरर को इसमें कोऑपरेट नहीं करता, वो कहता है कि मेरे से ये नहीं होता, आप पहले मेरे को कहते हो कि मैं उनको फ्री पैकेट्स दूं, फिर मैं वो सारे कूपन इकट्ठे करके उनका रिकॉर्ड आपको लिख के भेजूं, फिर उतने कूपन जितने आपके पास आएंगे उतने आप मेरे को पीछे से फ्री भेजोगे, आई कांट डू दिस, ठीक है। तो उस केस में ये स्कीम जो कंपनी बना रही है, जो कंपनी ने स्टार्ट की है अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए, वो सक्सेसफुल नहीं रहेगी, ठीक है। So all these activities, sales promotional activities, which are undertaken by the manufacturer to increase the sale of their products, these are possible or successful only with the cooperation of retailer. Retailer in schemes mein participate karta hai aur isse sales ki promotion badhti hai. So these were the services which the retailer provides to the wholesaler or manufacturer. Anyone having any doubt till this? Okay, let's now study the services which the retailer provides to the consumers. First is bete regular availability of products. So this is the most important service. Why is matlab why what does a consumer do? He provides goods to the consumer. So basically he makes the products available to him on regular basis. ठीक है, तो retailer जो है उसको regular availability maintain करके रखनी पड़ती है, और वो भी उन products की जो कि different manufacturers produce कर रहे हैं,
ठीक है, अगर आप एक शॉप पे जाते हो तो आप एक्सपेक्ट करते हो कि उसके पास सारी वैरायटी हो, यानी ना सिर्फ एक, सपोजिंग आप शूज खरीदने गए हो, ठीक है, तो उस केस में आपको लगता है कि इसके पास हर ब्रांड के शूज अवेलेबल होने चाहिए, सो दैट यू कैन मेक अ चॉइस। आप सारे प्रोडक्ट्स देख के, सब तरह की वैरायटी देख के आप एक अच्छी चॉइस कर सको, ठीक है। सो ये इंश्योर करता है रिटेलर के वो सारे गुड्स जो कि कंज्यूमर डिमांड करता है उसको रेगुलरली अवेलेबल रखे, ठीक है। सो इन दिस वे द बायर्स कैन बाय द प्रोडक्ट्स एज एंड व्हेन नीडेड, ठीक है। आपको मार्केट में जब आप जाते हो तो आपके पास कोई, कभी बहुत कम होता है कि ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको जो प्रोडक्ट्स चाहिए वो आपको ना मिले, क्योंकि आप जब रिटेलर के पास जाते हो ही मेंटेन्स वैरायटी एंड ही द गुड्स आर रेगुलरली अवेलेबल टू हिम। ऐसा नहीं होता कि वो आपको कहता है कि 8 दिन रुको, 10 दिन रुको, फिर ये गुड आएंगे, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। अगर कोई रिटेलर ऐसा करता है तो इतना कॉम्पिटिशन है दैट यू मूव ऑन टू द अनदर रिटेलर, है ना। सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन विच ही प्रोवाइड्स टू द कंज्यूमर। ही मेक्स द गुड्स रेगुलरली अवेलेबल ऑफ एंड दोज गुड्स विच आर प्रोड्यूस्ड बाय द डिफरेंट मैन्युफैक्चरर्स। सो इट इनेबल्स द बायर, यू पीपल, टू बाय एज द प्रोडक्ट्स एज एंड व्हेन नीडेड बाय यू पीपल। गॉट इट? सो नेक्स्ट सर्विस विच ही प्रोवाइड्स इज न्यू प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन। सो रिटेलर बेसिकली कंसंट्रेट करता है अपने डेकोर के ऊपर, अनलाइक होलसेलर। अगर हम होलसेल ट्रेडर की बात करें, कल को अगर आपको होलसेल ट्रेड में इंडल्ज होना है तो आपको कोई ये स्ट्रेस नहीं रहेगा कि आपको शॉप आप कहाँ पे लो अपनी, आप उसका इंटीरियर किस तरह से करो, किस तरह से डिस्प्ले करो कि कंज्यूमर को अट्रैक्ट कर सको। होलसेलर को सिर्फ गडाउन रखने होते हैं, वो अपने डिस्प्ले के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देता है, ज्यादा क्या उसको जरूरत ही नहीं है शॉप्स वगैरह या शोरूम खोलने की। लेकिन जो रिटेलर है वो अपने शोरूम पे इस तरह से अपना डिस्प्ले करता है कि वो नए प्रोडक्ट्स के बारे में कंज्यूमर को बता सके। सो एज इन व्हेन यू एंटर एनी से शोरूम एंड इफ यू गेट वन शेल्फ जो कि आपको, जहाँ पे न्यू अराइवल्स लिखा हुआ है वो आपको एकदम से अट्रैक्ट करती है, दोज हु आर, यू नो, दोज बायर्स हु आर ऑलवेज वॉन्ट टू बाय समथिंग डिफरेंट और समथिंग न्यू, ठीक है, वो हमेशा जिनका इंटरेस्ट रहता है मार्केट में क्या नई चीज आई है, आप वही खरीदोगे, पुरानी चीज नहीं खरीदोगे, ठीक है। तो रिटेलर आपको नए प्रोडक्ट्स की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, किस तरह से करता है, बाय इफेक्टिव डिस्प्ले ऑफ द प्रोडक्ट्स, ठीक है, वो अपने प्रोडक्ट्स का डिस्प्ले ही इस तरह से करता है कि आप एकदम से अट्रैक्ट हो जाते हो, आपको पता चल जाता है मार्केट में क्या चीज नई आई है। सेकेंडली, टू पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स, जैसे ही आप मार्केट में जाते हैं तो रिटेलर या रिटेलर के जितने भी उसने सेल्समैन रखे हुए हैं, ठीक है, वो आपको आके आपकी डिमांड्स को केटर करते हैं और पर्सनली आपको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं दैट दिस प्रोडक्ट इज द लेटेस्ट वन और दिस प्रोडक्ट इज द बेस्ट वन एंड यू शुड बाय और कंसिडरिंग बाइंग दिस प्रोडक्ट, ठीक है। सो इससे क्या होता है, कई बार ये कंज्यूमर जो है खुद डिसाइड नहीं कर पाता उसको कौन सा प्रोडक्ट लेना। सो जब सेल्समैन या रिटेलर उसको उस प्रोडक्ट के फीचर्स के बारे में बताता है, उसके बारे में बताता है कि ये नई चीज आई है या उसको काफी ठीक प्राइस पे मिल रही है, तो उसकी डिसीजन मेकिंग जो है कस्टमर की रिगार्डिंग बाइंग ऑफ दैट प्रोडक्ट वो इजी हो जाती है, ठीक है। रिटेलर क्यों कर रहा है, अपनी सेल बढ़ाने के लिए कर रहा है, लेकिन सेल बढ़ाने के लिए वो कर रहा है और कंज्यूमर को क्या सर्विस मिल रही है, उसको नए प्रोडक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है और उसको प्रोडक्ट के फीचर्स के बारे में पता चल रहा है और जिससे कि वो जो प्रोडक्ट लेने आया उससे उसकी डिसीजन मेकिंग इजी हो जाती है, ठीक है। देन कन्वीनियंस इन बाइंग, इमेजिन आप कंज्यूमर हो और डिस्ट्रीब्यूशन की चेन में रिटेलर एब्सेंट है, विच मीन्स नाउ यू हैव टू बाय आइदर फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर डायरेक्टली और फ्रॉम द होलसेलर,
अब होलसेलर तो डील करता है बिगर लॉट्स में, आप कंज्यूमर हो, आपको अपने घर के लिए कोई एक चीज, लेट अस से आपको बल्ब या ट्यूब खराब होगी आपके घर में, ठीक है, आपके रूम की, सो यू वांट टू बाय अ न्यू बल्ब और ट्यूब लाइट एलईडी फॉर योर रूम, ठीक है, सो आप जाते हो, रिटेलर नहीं है, आप होलसेलर के पास चले गए, होलसेलर आपको बोलेगा आपको 10 बल्ब लेने पड़ेंगे, वुड यू बी विलिंग टू डू दैट, यस और नो? If you would be willing to do that, send a thumbs up. If not, send a thumbs down. आपके रूम का बल्ब एलईडी खराब हो गया, आप मार्केट में लेने गए, रिटेलर नहीं है, आप होलसेलर के पास चले गए, होलसेलर कहता है कि मैं आपको 10 की पैकिंग लेनी पड़ेगी. Would you be willing to do that? Give me reply. Yes, Amit. मैम अगर अर्जेंट चाहिए तो ले सकते हैं उसी वक्त. 10 ले लोगे? हाँ जी मैम, अगर अर्जेंट चाहिए तो. अच्छा, एक है 500 रुपए का, ठीक है, तो आपको 5000 रुपए खर्चने पड़ेंगे अपने बल्ब के लिए. तो मैम वो स्टॉक रखूंगा ना, फिर से कोई बल्ब खराब होगा तो वही लगा लूंगा. अच्छा चलो फाइन, राइट, सो लेट अस से आपको एक टीवी चाहिए, मोबाइल चाहिए, ठीक है, और आप होलसेलर के पास जाते हो, वो कहते हो आपको 5 खरीदने पड़ेंगे, अब क्या करोगे? आरएम 5 ले लोगे? मैं अब नहीं लूंगा. अब नहीं लोगे, क्यों? क्योंकि वो हायर कॉस्ट के पड़ जाएंगे आपको, ठीक है, ओके. लेट अस से आपको एप्पल्स चाहिए या बनानास चाहिए, ठीक है, आप एक डजन मांगते हो और वो आपको कहते नहीं, आपको पूरा डिब्बा लेना पड़ेगा, और आप घर में 2-3 मेंबर्स हैं, तब ले लोगे आप? मैम नो, नहीं लोगे. क्यों? क्योंकि वो पेरिशेबल है, खराब हो जाएंगे. Yes? अब आपको yes, किसकी याद आएगी? रिटेलर की, क्योंकि रिटेलर से आप जितनी क्वांटिटी मांगते हो, कम से कम क्वांटिटी भी मांगते हो, तो रिटेलर आपको दे देता है, ठीक है, वो आपके बिहाफ पे लार्जर क्वांटिटीज खरीद के रखता है होलसेलर से, लेकिन वो आपको स्मॉल क्वांटिटीज में भी बेचने को तैयार होता है अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट, isn't it? So which means आपको कम से कम क्वांटिटी भी चाहिए, आपको एक टूथब्रश चाहिए, आपको एक ग्राफ नोटबुक चाहिए, आपको एक स्केल चाहिए, आपको एक पेंसिल ही चाहिए, आपको पेंसिल सेल चाहिए, आपको एक बल्ब चाहिए, आप छोटी से छोटी क्वांटिटी रिटेलर के पास जाके आराम से खरीद सकते हैं, ठीक है. सेकेंडली, मोस्ट मेनी रिटेलर्स दे हैव देयर शॉप्स ओपन फॉर द लॉन्ग आवर्स एंड दे आर सिचुएटेड नियर टू द रेजिडेंशियल एरियाज, ठीक है, ऐसा होता है या नहीं? आपके घर के आसपास, सबके घर के आसपास कोई रिटेल शॉप होगी, जनरल स्टोर हम जिसको जनरली कहते हैं, और वो रात के 10-11 बजे तक खुली रहती हैं. सो इन दिस वे रिटेलर्स ऑफर ग्रेट कन्वीनियंस टू द कस्टमर इन बाइंग द प्रोडक्ट ऑफ द रिक्वायरमेंट. अभी तभी मैंने आपको एग्जाम्पल दी, इससे आपको ये पता चलना चाहिए कि अगर रिटेलर नहीं होता तो या तो आपको 500 के बल्ब के लिए अपने 5000 रुपए ब्लॉक करने पड़ते, और आपको बिना बल्ब के गुजारा करना पड़ता, ठीक है. अर्जेंट है, जैसे कि आर्यन ने कहा कि मैम अर्जेंट है तो मुझे खरीदना ही पड़ेगा, ठीक है, तो अपनी अर्जेंसी, अपनी इमरजेंसी को फुलफिल करने के लिए आपको 500 रुपए की जगह 5000 रुपए ब्लॉक करने पड़े, ठीक है. फिर अगर आपको जो हाईली प्राइस्ड गुड्स हैं वो आप ज्यादा क्वांटिटी में नहीं खरीद सकते, मोर ओवर पेरिशेबल गुड्स भी आप नहीं खरीद सकते, सो इसका मतलब आप बहुत आपको इनकन्वीनियंस ही होगी इन द एब्सेंस ऑफ रिटेलर्स, विच मीन्स रिटेलर है तो वो आपको
आपकी बाइंग को कन्वीनियंट बनाता है। कैसे कन्वीनियंट बनाता है? आपको स्मॉल क्वांटिटी में बेचने को तैयार है, किसी भी टाइम आप रिटेलर के पास जा सकते हो और वो आपके घर के नजदीक ही है। ठीक है, सो रेस्ट ऑफ द सर्विसेज वी विल डू टुमारो।